चलो नाइफ दो, नाइफ नाइफ दो। डर गया। डर गया। किसी को नहीं करता क्या? केक कौन डालता है यार? नहीं नहीं नहीं। अरे अरे नहीं। अरे मत कर, अरे मत कर, अरे मत कर, यहाँ मत कर, अरे मत कर, गेमिंग रूम में। भाई क्या डर रहा, क्या डर रहा है ये? देखो हैप्पी बर्थडे करता ना तब जलाना, तब यार नहीं देख पाता बर्थडे में कैसे लेकिन डरा डरा, लेकिन डर तो गया। ओ भाई गाइस देखो केक का क्या हाल हुआ है। डरा तो है, डर तो गया। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। रुको जरा, सबर करो। हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे मेरे को तो नहीं लगी यार। भाई ये बेस्ट था। चाची को लगी, आपको भी लगी? चलो अब लाते, अब लाते रियल वाला। अब अरे अब फाइनल, अब फाइनल, अब फाइनल, अब फाइनल। आज इसका बर्थडे नहीं, इसका बर्थडे हम कल मनाएंगे। नहीं नहीं फाइनल है पक्का, अब फाइनल है पक्का, अब नहीं है कुछ। अब रियल वाला, हाँ अब रियल। गाइस मजा आ गया भाई, इस केक में ज्यादा मजा आया भाई। चलो नहीं अब नहीं, अब नहीं है ना चक्का भी नहीं जाना, अभी कोई और काटेगा। कोई और क्यों काटेगा, बर्थडे तेरा है तो ही काटेगा। मेरे नाक में लग गई, अरे यार। भाई ये तो ये नहीं हो, घबला नहीं है यार। गाइज ये फाइनल है, ये फाइनल है गाइज। हैप्पी बर्थडे पीयूष जोशी। किसी भी भरोसा नहीं मेरे। नहीं नहीं ये रियल है भाई, ये रियल है। आपने खाया था? लगी मिर्च? ये तो मेरे को बता दो, ये वाला मिर्च वाला यहां गरम हो रहा है यार। खिला दे मैंने, नहीं गिरा सब खा रहे हैं। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे। ये देख तो है। अरे कोई बात नहीं, वो पहले हम चेक करेंगे जरा, पहले चेक कराओ, पहले चेक करवाओ। सही है ना? ये तो मैं भी खिलाऊंगा। अबे यार हैप्पी बर्थडे। ये क्या कर दिया? इतना तो बनता ही है। अरे अरे भाई किसी मेरा मत करने। अरे मेरे से पीछे अरे मत करो, मत करो यार प्लीज। चलो जाओ नहा लो। अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, साफ सफाई करनी पड़ेगी अब। बर्थडे मनाओगे ना, मैं तो नहीं आऊंगी। अबे गेमिंग रूम में क्या करते तुमने? अब तो रात भर साफ कर। ओ भाई पूरा केक ही केक सब जगह है। भाई ये टीवी पे देखो। होता है यार बेटा, ये बर्थडे होता है, किसके घर देखा? अरे मम्मी रात के बज चुके हैं 12:38 और मैं तो नहा लिया मैंने। और आवाज आ रही होगी आपको क्योंकि सफाई चल रही होगी पक्का। देखते हैं चलो। ये देखो यहाँ पे से पूरे रेड रेड और सामने पीयूष, पक्का सफाई चल रही होगी यहाँ पे।
ए अब नहीं, मत करो यार प्लीज, बहुत हो गया। ये देखो गाइस क्या हाल हो चुका था रूम का ये। गाइस देखो पीयूष का गेमिंग रूम फाइनली क्लीन हो चुका है। भाई 1 घंटा लग गया। किसने लगाए? तूने लगाए हैं? भाई सब सो रहे हैं। मम्मी गुस्से में। अबे रुक जा भाई। भाई क्या चल रहा है रात के 1 बजे घर पे? बाकी सब कहाँ हैं? सब सो गए? अरे अम्मा आ गई, अम्मा से पहले आ गई। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ओ सैमसंग ओ अरे आ यार। ओ भाई कुनाली भी आ गया गाइस, एनर्जेटिक मोड में। बड़ा भागे। बड़ी अम्मी गुस्से में क्या? गुस्से में है बड़ी अम्मी? बुला ले। हाँ बड़ी अम्मी को बुलाते गाइस। ओ बड़ी मम्मी भी आ गई। गाइस मजा आ रहा है भाई। फर्स्ट टाइम नए घर के लिविंग रूम में सब डांस कर रहे हैं एक साथ। ये देखो सभी उठ चुके हैं भाई, बस दादाजी सो रहे हैं। ओरियो भी आ गया। स्टार्टिंग में मम्मी थोड़ा गुस्सा हो गई थी केक की वजह से, बट मम्मी का मूड हमने ठीक कर दिया। मम्मी को उठा दिया और ठीक कर दिया। मम्मी नाची भी थोड़ा बहुत। देखो सब हो जाता है गाइस। देखो तो व्लॉग देख रहे हैं पिछले से पिछले बर्थडे का। ये देखो भाई। अच्छा ऐसे उठा। गाइस आज तो मजा ही आ गया भाई पीयूष के बर्थडे पे रात को जो सेलिब्रेशन किया हमने। अभी देखो फिलहाल हम 4 जने बैठे हैं, बाकी सब सोने जा चुके हैं क्योंकि रात के 2 बज चुके हैं। और हम प्लान करें कि कल क्या करें, पीयूष के बर्थडे पे कहीं जाएं फैमिली के साथ में। तो वो आप नेक्स्ट व्लॉग में देखना। फिलहाल मैं इस व्लॉग को एंड करता हूँ। पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। और पीयूष अब की बार बर्थडे गिफ्ट पता क्या मांग रहा है बता दूँ? चलो वो भी आप नेक्स्ट व्लॉग में देखना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।